आवाज़ का भी खोल लेना। हाँ, आवाज़ कर लिया। हो गया रेडी? हाँ हाँ। तो पाटीदार जी, जी सर बोलिए। आप जो भेगोटोस का जो ऑन्कोवेन लिया है, जी सर। तो आपको इसमें क्या फ़ायदा हुआ? पहले तो सर मेरे को कुछ भी विश्वास नहीं था, पर बाकी जी। मैंने अंको बेन सुशांत जी ने मेरे को इतना प्रेरित करा कि आप मेरे को जो तकलीफ़ थी, यस। लगभग 25 साल पुरानी तकलीफ़ थी। अच्छा। और दो तकलीफ़ थी, एक तो गुप्त रोग जो मैं बता नहीं सकता हूँ, अच्छा। और एक सांस की और सर्दी जुकाम। यस। मैं लगभग 25 साल से इस बीमारी में जकड़ा हुआ था। यस। और धीरे धीरे ये बीमारी ऐसी हो गई कि 12 महीना ही थी रहती थी। अच्छा। पहले क्या है कि मौसम वाही रहती थी, जो हाँ। ठंडी का शीत लहर मौसम आता था, उसमें ही जैसे ही ठंड का मौसम आता था और ये चालू हो जाती थी। यस। तो उसमें इतनी तकलीफ रहती थी कि मैं हॉस्पिटल भी जाता था तो इससे कोई आराम नहीं लगता अच्छा। था। और मैंने आयुर्वेदिक और बहुत सारे जो घरेलू इलाज बताते हाँ। कि अदरक ले लो, लौंग ले लो, हल्दी अच्छा। का दूध पी लो, या गुड़ हल्दी ले लो, मतलब बहुत सारा इतने इलाज बताया कि सभी कोई इलाज नहीं लगा मुझे। अच्छा। और मेरे को सुशांत जी ने इतना प्रेरित करा कि आप, मैं आपको अंकोबेन 1 महीने का कोर्स है, मैं आपको इसमें से 10 दिन का 10 पाउच देता हूँ। यस। 1,000 रुपये के 100 रुपये प्रति पाउच के हिसाब से। हाँ। और अगर आपको आराम नहीं लगे तो यस। पैसे मत देना, आप खा के भूल जाना। और इसको कैसे यूज किया? और मेरे को सुशांत जी ने इसको लेने का तरीका बताया कि सुबह उठते से यस। पहला काम हाथ मुंह धो, फ्रेश होके एक आधा लीटर की बाटल में हाँ। 200 मिनिमम 200 ग्राम पानी, अच्छा। एक गिलास यस। डाल के, नॉर्मल पानी बिल्कुल, अच्छा। और एक पाउच को काट के, 30 ml का पाउच है, यस। काट के उसमें डालना है। यस। और उसको लगभग 2 मिनट तक अच्छा हिलाना है, जिसमें झाग भी आएगा। अच्छा। और आराम से बैठ के उसको एक एक घूंट 5 मिनट के लगभग उसको पीना है। यस। समय 5 मिनट लगना चाहिए। यस। और बिल्कुल धीरे धीरे, जैसे अपन चाय पीते हैं ना, इसके ऐसे चुस्की लेके जैसे लिया एक घूंट, और और अपन गूगल करके उसको आराम से, बिल्कुल जितनी धीरे धीरे लेओगे उतना शरीर में फायदा देगा। यस। कहीं ठीक। तो मैंने 10 पाउच लिया, तो मेरे को जो सर्दी जुकाम थी हाँ। वो तो, और इसके बाद में मेरा हार्ड वर्क का काम है, जैसे चढ़ उतर बहुत मेहनत का है, जिसमें मेरे को काम वर्क करते करते बैठना पड़ता था, हाथ पैर दर्द बहुत होते थे। तो मेरे को सबसे पहले तो जो दर्द वगैरह, थकान वगैरह, और सुबह उठने में तकलीफ होती थी, और शरीर में एकदम फुर्ती और एनर्जी, यस। और एकदम भूख लगने लगी। अच्छा। तो मैं फिर जैसे ही 10 प्रोडक्ट ख़त्म हुए तो मैं सुशांत जी से मिला, तो उन्होंने बोला क्या हालचाल है पाटीदार जी। मैंने बोला आपके प्रोडक्ट तो गजब के यार, अच्छा। मेरे को बिल्कुल जोश में ला दिया। अच्छा। और सर्दी जुकाम में भी बिल्कुल आराम एकदम महसूस कर रहा मैं। हाँ। और इसके बाद फिर मेरे को जैसे ही प्रोडक्ट के बारे में बिल्कुल कॉन्फिडेंट आया, तो मैंने बोला आप 3150 ले आओ, हाँ। और मेरे को 1 महीने का पूरा अभी का कोर्स दे दो। बिल्कुल। मैं जैसे जैसे मेरे पास पैसा आएगा, मैं 3 महीने का ये प्रोडक्ट का बराबर कोर्स लूँगा, और आगे भी मतलब गैप दे के लूँगा। अच्छा। क्योंकि अगर स्वास्थ्य सही है तो जीवन भर कमाना है। बिल्कुल। और मैं वैसे लगभग ये जो मेरी 25 साल पुरानी बीमारी है, इसमें मैं हॉस्पिटल में काफ़ी रुपए दे चुका हूँ, इसका कोई इलाज नहीं है। अच्छा। और फिर मैंने जैसे ही सुशांत जी ने इसके बारे में जानकारी दी, बोले ये कोई बीमारी नहीं है, अपने शरीर में जो अपन डेली खाते हैं, हाँ। और अपने को प्रोटीन वगैरह जो जो चीज़, कैल्शियम है, विटामिन वगैरह जो चीज़ मिलना चाहिए, एंटीऑक्सीडेंट वगैरह, ये अपने को कुछ नहीं मिलता है। क्योंकि आज की जो भी साग सब्जी वगैरह, जो भी गेहूं वगैरह, जो भी चीज़ आती है, सब इंजेक्शन केमिकल वगैरह से आती Yes. है, तो अपने शरीर में नुकसान देती है। नुकसान देते। ठीक। तो इस जो प्रोडक्ट में है, हाँ जी। ये कोई दवाई नहीं है, ये तो फूड है। सप्लीमेंट फूड है। इससे कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है। अच्छा। आम आदमी साधारण भी ले सकता है। बिल्कुल। और हर किसी को, कोई परफेक्ट नहीं है, क्योंकि मालिक ने इंसान को बनाया है, तो कुछ न कुछ कमी हर किसी के अंदर है। Yes. किसी को पेट की तकलीफ है, किसी को हाथ पैर की तकलीफ है, तो ये जो प्रोडक्ट है
बिल्कुल। ये कुदरती देन है, जिसने बनाया वो मालिक का रूप है, वैज्ञानिक है जो हमारे डॉक्टर चिल्ला कुमार स्वामी। क्योंकि मैं भगवान का दर्जा दिया, जो मेरे को पुनः जन्म दिया है, ये गॉड गिफ्ट मिला है इनको, और इनको गॉड गिफ्ट मिला है। यस। और हजारों लाखों लोगों की इनके पास दुआ जारी है। आज इस प्रोडक्ट से मेरा स्वास्थ्य ठीक हुआ तो मैं अधिक से अधिक लोगों के पास इस प्रोडक्ट की जानकारी दूंगा, Yes. मैं भी दुआ कमाऊंगा, और मेरे को बहुत अच्छा लगा है। अच्छा। और इसमें एक बिजनेस छुपा हुआ है, तो मैं हाथों हाथ इसमें ज्वाइन हो गया, और मैंने मेरी फैमिली को इन्वॉल्व करा और फैमिली को भी प्रोडक्ट देना चालू करा। यस यस। ओके। गुड।